राम राम दोस्तों। जय हनुमान दोस्तों। भाई ऑफ रोडिंग पैच है, थोड़ा घुसा दिया है गाड़ी मैंने। आज भी थोड़ा जल्दी निकले हैं, इसी वजह से ही। भैया आज भी जल्दी? आज भी क्या फंसाने का इरादा है क्या? नहीं भाई, आज ग्रुप कैंपिंग नहीं, आज हम दोनों ही कैंपिंग करेंगे। मतलब दोनों को फंसाओगे? फंसाऊंगा नहीं भाई, आज रिलैक्सिंग वाली जगह जाएंगे, रिलैक्स कैंपिंग करेंगे। ठीक है, ज़्यादा डीप जंगल नहीं लेके जाऊंगा। खतरनाक जगह थोड़ा तो देखो, वाइल्ड एरिया में खतरनाक तो थोड़ा तो होता ही है, लेकिन इतना भी नहीं, डीप जंगल के पास नहीं लेके जाऊंगा। ऐसे जगह जाएंगे जहाँ से थोड़ा दिखेगा ये क्या है भाई। आगे और नहीं जाएंगे पर लगता है मुझे। नहीं जाएंगे, थोड़ा बंदोबस्त करके जाएंगे। भाई साहब क्या पत्थर थे यार, बहुत ही कच्चा रास्ता, ऑफ रोड रास्ता, पत्थर निकालने पड़े उतर के, इसलिए मैं भी थोड़ा गर्म हो गया भाई। जैकेट निकालना पड़ गया मुझे तो ठंड के मौसम में। ये बड़े बड़े पत्थर थे, कड़ल था, काफी पत्थर वाला रास्ता है भाई। ऑफ रोडिंग बहुत निकाल के चल दिए फिर से आगे। तो जैसे मैं बता रहा था, थोड़ा सेफ लोकेशन है, घबराओ मत। लेकिन पिछली बार मजा आ गया भाई, लेकिन यादगार हो गया है भाई। अब तो मेरे को प्रोटेक्शन देने वाला कोई नहीं है भाई। मैं हूँ ना भाई, मैं किस लिए हूँ? हमेशा नहीं देता हूँ क्या? मैं हूँ, चीता है, दो है, तुम्हारे पास प्रोटेक्शन नहीं है क्या? थोड़ा क्लाइमेट लेकिन थोड़ा डल है, क्लाउडी ग्लूमी टाइप का कंडीशन है। पता नहीं, 2 दिन से अजीब क्लाइमेट है यार। वेदर तो पूछो मत, मतलब बीच में बारिश वाली मौसम बन गई थी, बीच में धूप हो गया था, विंटर भी चल रही है, मिक्स्ड मौसम चल रहा है बोल सकते हो एक तरह से। यहाँ हो गया हमारा गाड़ी, यहाँ से थोड़ा अंदर जाएंगे भाई, थोड़ा ही दूर, एक एक करके सामान लेते जाएंगे। अब जितना पॉसिबल हो सके बैग्स पकड़ लिए हैं, थोड़ा ये पास करेंगे तो अच्छा भाई आएगा, मज़ा आएगा। ये देखो कैसा लगा प्लेस? प्लेस तो अच्छा है भाई। गाड़ी थोड़ा दूर है भाई, चलेगा, ज़्यादा भी नहीं, और यहाँ तक तो आ नहीं सकती गाड़ी। बाकी वाइब्स अच्छे आएंगे यहाँ पे, चारों तरफ से घिरे हुए, और वहाँ भी पीछे की तरफ जंगल है, वहाँ भी थोड़ा जाएंगे लकड़ी ढूंढने के लिए। उजाला रहते ही देर नहीं करेंगे। वहाँ भी सामने देखो पहाड़ वाला जंगल, वो थोड़ा दूर है लेकिन नज़ारे मस्त है जंगल के साथ। यहाँ पे चिड़ियों की आवाज़ों की गूंज भी देखो, सच में भाई मज़ा आ रहा है। पीछे तो इतना बड़ा जंगल है भाई, देख के तो थोड़ा डर भी लग रहा है मुझे। हाँ थोड़ा वो तो है, लेकिन आग लगाएंगे सामने की तरफ, ये थोड़ा खुला है, भाग सकते हैं गाड़ी की ओर ज़रूरत पड़ने पर। नेचुरल जंगल में कुछ तो सेफ नहीं है भाई, ये भी तो थोड़ा तो रिस्की तो रहेगा ही। ये भी मुझे थोड़ा हॉन्टेड फॉरेस्ट जैसा लग रहा है भाई, कुछ वैसे ही समझो। सामान रख देंगे अंदर, थोड़ा आसान हो जाएगा हमारे लिए। चलेंगे लकड़ी के लिए, चलो भाई। देखो ऐसे सूखे छोटे मोटे तो आसपास मिल ही जाएंगे, थोड़े मोटे मोटे के लिए कोशिश करेंगे।
कलेक्ट करने के लिए। ये एक ट्रेल जैसा है। हाथ में नहीं रहता है सूखे। ये सूखा हुआ है क्या पेड़? देखो एकदम पूरा का पूरा पेड़ सूख गया लगता है। सूखा है लगता है। मर गया है क्या? मर गया लगता है मुझे। ये देखो क्या बड़ा पेड़, पूरा सूखा है। हाँ पूरा सूखा है। ये तो बहुत दिनों के लिए हो जाएगा हमारे लिए, कैंपिंग के लिए। एक एक टहनी 3-4 कैंपिंग के लिए हो जाएगा लगता है भाई। हाँ पूरा सूख गया है। एक तो ये मोटे वाले टहनी होते हैं काफ़ी स्ट्रॉन्ग, और अंदर से भी काफ़ी थिक होते हैं, आसानी से ख़त्म नहीं होगा। ये जलाने से भी पूरा नहीं जलेगा, बचा बचा के इस्तेमाल कर सकते हैं चाहे तो। लेकिन उस टहनी को लेने के लिए हमको वो बोरियल चाहिए होगा लगता है, हमारा आरी। वो आरी लेके आना है भाई, क्योंकि ये हेचट से कोशिश करेंगे तो 4 दिन लग जाएगा। हाँ। बाकी ट्रेल देखो इस तरफ और भी है सूखे। ये देखो ये भी एक मर गया है लगता है। ट्रेल तो काफ़ी अंदर तक गया है, पूरा अंदर नहीं जाएंगे हम, और भी अंदर होगा हमको ही दिक्कत हो जाएगा फिर। ये देखो क्या लगता है, ये सूख गया है। सूख गया है भाई। ठीक है भाई, अभी चलते हैं यहाँ से, फिर से गाड़ी के पास जाके वो बोरियर वाला सॉ लेके आएंगे, फोल्डिंग वाला, उससे ही काट के लेके जाएंगे, इससे पहले और भी अंधेरा हो। ये एक से कटना नामुमकिन है, कटका नहीं। और साइड साइड में जैसे जंगल दिख रहा है, ये देख रहे हो, इस जंगल में ही तो रहते हैं भालू, तेंदुआ वगैरह, या फिर वाइल्ड बोर भी कह लो। बिना आग के कैसे सेफ्टी रहेगा, कहीं से भी फटाक से निकल सकते हैं बाहर की ओर, है कि नहीं? सही कहा भाई। इसी जगहों पे ही तेंदुआ छुपने के लिए अच्छा वाला जगह है। हाँ, भालू के लिए भी छुपने के लिए अच्छा जगह है, ऊपर भी पता चल रहा है देख के। कौन सा ये वाला नहीं है? हाँ पूरा सूख गया है ना, पूरा। ये वाला चाहिए ना, वो वाला चाहिए? कोई सा भी ले सकते हैं। और काटने के लिए आसानी बोलोगे तो ये आसान हो जाएगा लगता है। ये काट देंगे नहीं तो। भाई सर्दियों में यही दुविधा, लकड़ी काम करते करते ही देखो रात हो गई, फटाफट अंधेरा। सही है भाई, काफ़ी अंधेरा हो गया। इतना बड़ा मोटा लकड़ी भाई, काटते काटते कम टाइम लगा क्या? पानी निकल गया भाई, गर्म हो गए एकदम। लेकिन क्या और विंटर भाई, मुझे तो लगता है रात को ही ठंडी लगेगी। वो काट काट के तो मैं तो पूरा गर्म हो गया। तुम भी थोड़ा थोड़ा काटो, तब तक मैं थोड़ा चाय फाय बिठाता हूँ। बाकी देखते हैं कितना कटता है, ये तो और भी काटेंगे। तुम्हारा भी दिमाग गर्म हो गया ना? गर्म हो गया भाई। चाय पी के थोड़ा ठंडा करोगे? हाँ देखो, आज थोड़ा बढ़िया वाला चाय बना के पिला रहा भाई। मैं हमेशा बढ़िया वाला ही बनाता हूँ। अब तुमको चपरा चपरा लगता है, मैं क्या करूँ? आज कोई दूसरा वाला बोलने के लिए भी नहीं है, तुमको चांस मिल गया है चपरा बोलने के लिए, कोई प्रूफ देने के लिए भी यहाँ नहीं है। देखो ये बढ़िया है भाई। मैंने ही कहा था भाई। क्या कहा था? तारीफ करने के लिए? तारीफ नहीं, तुम्हारा सपोर्ट ले रहे थे ना, हाँ। इसलिए इस कंपनी में नहीं आओ भाई बोल दिया मैंने चुपके से। अच्छा सपोर्ट ले रहे थे इसीलिए भगा दिया उनको, बोलते हो? कमाल हो भाई तुम भी। अभी जानवर आएगा तो कैसे करोगे? फिर बुलाओगे तो नहीं आएंगे। देखो वैसे जगह पर चाहिए उनका साथ। देखा ना भाई कैसे सपोर्ट दिया था। ऐसे सपोर्ट किसको चाहिए है भाई? मेरे को नहीं चाहिए बोल रहे हो? क्या कंपनी मिली थी भाई रात को सोने के लिए तुम्हारे साथ? इससे सपोर्ट तो तुम ही मेरा सपोर्ट हो भाई। रात में
संतन भाई, कोई आवाज पीछे से आ रहा है, कुछ तो फुसुर फुसुर हो रहा है, तो कम से कम उठता हो बोलते हो। कम से कम तो उठते हो ना। वो भाई उठे नहीं थे। क्या खराटे मारते थे भाई। अगर हम नहीं उठते तो तुम उठ जाते। इसीलिए उठना पड़ा भाई। हाँ, तुम भी कहाँ उठते थे भाई। उठा ना, 2-3 बार चिल्लाता हूँ भी उठते नहीं हो। अलग टेंट में था ना भाई, दूसरे टेंट से आवाज आएगी क्या? सोते रहेंगे नींद में तो कहाँ आवाज आएगी। तुम दूसरे टेंट में हो, सेम टेंट में होते तो हाँ एक बार उड़ने से उठ जाएगा कोई। अच्छा हुआ तुम्हारा किस्मत साथ था भाई, नहीं तो सुबह इतना गाली पड़ता, जिंदगी में ऐसी गाली नहीं पड़ती। इसीलिए ही कान में ईयरफोन नहीं डाला मैंने, मुझे पता था ऐसे ही कुछ होने वाला है। ऐसे ऐसे जगह पे ले जाते हो और उठाने से भी नहीं उठते हो। मैं तो इतना चिड्डा के रहता था। उठ गया कि नहीं बोलो भाई। हाँ उठा भाई, नहीं तो टेंट में घुस के इतना पिटाई देता, जिंदगी भर याद रखता भाई। भाई उस दिन का तुमने ही तो तारीफ किया था, हाँ यही मेरा सपोर्ट है बोल रहे थे बड़े बड़े। मुझे क्या पता था भाई ये इतना घोड़े बेच के सोएगा। पहले ना गर्म पानी में अदरक को उबालूंगा थोड़ा, ग्रेट करके। थोड़ा थोड़ा जुकाम हो गया था ना तुम्हें भी? हाँ जुकाम तो हो गया था भाई। सब चला जाएगा, देखो काली मिर्च की पाउडर भी थोड़ा सा। ऐसे मारना है भाई, नहीं तो नहीं कर रहा है ना। क्या मोटा लकड़ी बना भाई, ये छिलके निकल रही है बढ़िया। आग स्टार्ट करने के लिए भी हो जाएगा ना। खाना पकाने में से हो जाएगा लगता है मुझे। थोड़ा चिमरा चिमरा लगता है भाई। हाँ उस दिन की तरह शोर शराबा नहीं है ना ग्रुप में, इसीलिए थोड़ा थोड़ा ASMR का फीलिंग आ रहा होगा तुमको भी। नहीं ग्रुप में होंगे तो थोड़ा अच्छा वाइब भी आता है भाई। फन होता है, मस्ती मजाक फन वगैरह ये सब होता है। मैं भी मिस कर रहा हूँ थोड़ा थोड़ा। ये जल्दी बनाएंगे भाई, फिर से दोबारा जाएंगे वो एरिया, फिर से जाएंगे जल्दी। ठीक है तैयार रहो। एक और नहीं, अभी से नहीं बोलूँगा नहीं तो तुम नहीं आओगे। लोकेशन के बारे में अभी नहीं बताऊँगा। नहीं थोड़ा सेफ प्लेस में जाएंगे भाई। हाँ सेफ प्लेस तुम्हें अभी से नहीं बताऊँगा, क्योंकि ज़्यादा झूठ बोलूँगा नहीं, बताऊँगा तो तुम आओगे नहीं। नहीं थोड़ा सेफ प्लेस में जाएंगे। हाँ सेफ है लेकिन थोड़ा एडवेंचर है, ठीक है। उसी हिसाब से तैयार रहना थोड़ा। हो रहा है तो भाई, मैंने भी इतना प्रैक्टिस नहीं किया भाई, थोड़ा थोड़ा। स्टार्ट को भी देखते रहना पड़ेगा, देखो सूख जाएगा। नहीं तो एक तरफ से सूख जाएगा, एक साइड से पीने को कुछ नहीं मिलेगा फिर। देखो इतना मोटा मोटा होगा ना, और छोटा करना है। नहीं हो जाएगा, केक के जैसा दिख रहा है। खाओगे क्या थोड़ा? हो जाएगा तो थोड़ा चाट के देखो तो मीठा लग रहा है, क्या लग रहा है? एक कैंप फायर के लिए भी हो जाएगा। नहीं नहीं ये खाना पकाएंगे इसमें, कैंप फायर को उसको रख देंगे, ये सबको आराम से रात भर जलता रहेगी।
देखो फिजिकल काम बंद होते ही ठंड लगना शुरू। काफ़ी ठंड लग रही है अभी। काफ़ी ठंड भाई। नहीं, चाय पीते ही पहले कैंप फायर लगाएंगे, उसके बाद ही जो काम देखेंगे। हाँ अच्छा हुआ भाई, आज बड़े बड़े लकड़ी मिल गए, वो थोड़ा देख के पूरा सुकून मिल गया भाई। कुछ दिन मैं देख रहा हूँ, कुछ दिन हो गया हमारा लक पूरा उफान पर है। जहाँ भी जाते हैं मोटे मोटे लकड़ियाँ लेकिन मिल जाते हैं भाई। काफ़ी ठंड हो रहा है भाई। मैं तुम्हारे मुंह को ताके जा रहा हूँ अभी, कब तक इंतजार करो। टिकट बताओ मुझे। चाय भी पूरा गर्म है भाई। 2 घंटे लगाया बनाते बनाते। देखते हैं रिएक्शन। आज का चाय ज़बरदस्त मस्त ब्यूटीफुल है भाई। तो फिर ठीक है, अब सुकून मिला। हाँ। मैं टेस्ट करता हूँ अभी। पी के देखो। ये क्या यार, चपरा चपरा लग रहा है, लगता है थोड़ा। मजाक कर रहा हूँ भाई। खुद बनाया हो चपरा कैसा लगेगा? चपड़ा चपड़ा लगा बोल दे, मुझे थोड़ा डाउट लग गया भाई। क्यों डाउट लगा बोलो तो? क्यों डाउट लगा? क्योंकि सुबह ब्रश नहीं किया होगा भाई, इसलिए चपड़ा चपड़ा लगा होगा। मैं ब्रश नहीं किया होगा, मैं सब कुछ करता। तुम नहाए तो, तुम तो 3 दिन को एक बार नहाते हो बोल रहे थे। आज नहाए क्यों नहीं भाई? नहीं आज थोड़ा नया भाई। आज नहाए हो? 3 दिन पूरा हो गया ना। आज ही के दिन 3 दिन हुआ क्या? हाँ देखो, नहीं तो 3 दिन को एक बार नहाते हो तुम। जब मैं नहीं नहाता हूँ वो मरा हुआ कुत्ता जैसे बदबू आता है बोल रहे हो। सही पकड़ा भाई। नहीं, उस दिन एक्चुअली जो ग्रुप कैंपिंग किए थे, कुछ तो कुत्ते जैसे बदबू आ रही थी भाई। उस दिन नहीं नहाए थे ना तुम? नहीं थोड़ा ऐसी खुशबू आ रहा था क्या? खुशबू? उसे तुम खुशबू अब कौन से एंगल से वो खुशबू? हम लोग सोच रहे यार ये सड़ेला बदबू कहाँ से आ रहा है बोले। नहीं आज 3 दिन हो गया भैया। तो इतना बड़ा नदी था उस दिन, थोड़ा सा नहाने से नहीं होता था उजाले के टाइम में। ये ठंड के मौसम में कौन नहाता है भाई? बाद में देखेंगे भाई, जब समर हो जाएगा ना, फिर तब तक तो और भी कुछ जुगाड़ करना पड़ेगा जबरदस्त। मतलब डबल डीओ सेंट वगैरह लाना पड़ेगा भाई। नहीं तो टेंट के अंदर तो मैं सड़ जाऊंगा। अच्छा हुआ पिछली बार मैं टेंट के अंदर तुम्हारे साथ नहीं सोया था, और वो भाई को भी जल्दी नींद आ गई थी, नहीं तो वो भी सड़ जाते लगता है। भाई एक और बात भी बताना चाहता हूँ मैं, वो कैंपिंग के रिलेटेड ही। देखो वो वीडियो को काफ़ी सारा एप्रिसिएशन मिला, बहुत सारा एप्रिसिएशन मिला, बहुत सारा प्यार मिला, ढेर सारा प्यार सबको। इसलिए तो तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया इतने सारा प्यार देने के लिए, लाइक करने के लिए, हाइप करने के लिए, कमेंट्स करने के लिए। उम्मीद करता हूँ आगे भी ऐसे वीडियोस को हाइप करते रहिएगा, लाइक करते रहिएगा, सपोर्ट बनाए रखिएगा। लेकिन क्या होता है, वैसे वीडियो ज़्यादा पसंद आता है और ज़्यादा लोग डिमांड भी करते हैं कि वैसे वीडियो हमेशा बनाते रहो, ऐसे ही वीडियो चाहिए हमको कंटेंट। एक्चुअली रेगुलरली वैसे वीडियो बनाना भी थोड़ा मुश्किल होता है ना भाई। देखो काफ़ी खर्चीला भी होता है, बहुत पैसे तो खर्च होता ही है, मेहनत भी काफ़ी लगता है। खैर मेहनत तो हम कर ही लेंगे, मेहनत के लिए तैयार रहते हैं। खर्चा होता है वो थोड़ा निकलना पड़ता है, वो निकालने के बाद दोबारा से वही पैसे को री इन्वेस्ट करके फिर से वीडियो बनाना पड़ता है। तो क्या होता है, बीच बीच में एक आध ऐसे कर लेते हैं, 10-15 दिन थोड़ा गैप हो जाता है। तब तक क्या करेंगे, लोकल में थोड़ा कैंपिंग कर लेंगे, नॉर्मल वाला, रिलैक्सिंग वाला, फिर एक दमदार वाला वैसे प्लान करेंगे, तो थोड़ा मेकअप हो पाएगा। तो काफ़ी सारे सब्सक्राइबर बोल रहे थे, तो वो देख के मैं फिर से तुम्हारे साथ जुड़ा, बहुत अच्छा लगा वो कंटेंट। वैसे कंटेंट चाहिए रेगुलरली, तो थोड़ा रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ भाई उन सबको कि रेगुलरली थोड़ा पॉसिबल नहीं हो पाएगा, सपोर्ट लेकिन बनाए रखिए। बाकी जब भी मौका मिलेगा, जैसे 10-15 दिन में, महीने में 1 बार 2 बार या 3 बार, जितना भी पॉसिबल हो, वो वीडियो का थोड़ा निकल जाए, फिर वही को री इन्वेस्ट करके दूसरे बार चल जाएंगे वहाँ पे। तुमको तो डिब्बा मार के लेके जाना पड़ेगा, तुम तो निकलोगे नहीं ऐसे आसानी से। नहीं भाई, दूर जाना है तो पहले से ही बोल देना भाई। नहीं बोलूँगा मैं। चूल्हा लेकिन थोड़ा दूर रखेंगे कैंप फायर से, नहीं तो बैठ के खाना पकाते टाइम आग के छींटे गिरेंगे हमारे ऊपर ना। क्या बोलते हो? कैंप फायर को वहाँ रहने दो, चूल्हा को मैं सेटअप करता हूँ यहाँ पर। ये थोड़ा प्लेन भी है, आराम से हो जाएगा। तो एक चीज़ तुमको दिखाएगी नहीं। क्या भाई? ये देखा, मटका भाई, मटका। हाँ, ये तो डायरेक्ट भी रह जा रहा है आराम से। हाँ,
ये बिना जाली रखे भी बना सकता है। मटके में बनेगा भाई आज का खाना। काफ़ी दिन हो गया ना मटके में खाई हुए। काफ़ी दिन हो गया भाई। नहीं, मटके के खाने में टेस्टी होता है भाई। पूछना, तुम्हारे दोस्त लोग आ गए। लाता हूँ, रुको। भाई शेर चिल्ला रहे हैं तो ये इस जंगल में भी जानवर रहते होंगे लगता है मुझे। थोड़ा नजर मार लेता हूँ, रुको चारों तरफ। अरे तुमको भी आसानी हो जाएगी ना। ये तो बोलोगे पीछे से कुछ आ गया भाई, तुमने देखा नहीं बोलोगे। टेंट के पीछे थोड़ा अंधेरा हो रहा था, आजकल लाइट लगा दे रहा हूँ ना पीछे, इसीलिए। इसलिए थोड़ा हौसला भी थोड़ा बढ़ गया भाई। हाँ, लेकिन पीछे क्या जंगल यार, टॉर्च डालने पर पता चल रहा है। देखो क्या बड़े बड़े पेड़, रात में और भी खतरनाक, मतलब खौफनाक लग रहे हैं पूरा। देखो भाई, एक बार चिल्लाने से ही हाँ बोलना, और उस दिन की तरह पूरा घोड़े बेच के सोएंगे तो पूरा पिछोड़ा में एक लात दे दूंगा। बाद में बोलना टेंट में था यार, कमाल करते हो तुम भी। बाद में मुझे मत बोलना पिछोड़ में क्यों लात दिया भाई बोल के। सेम टेंट में रहेंगे तो थोड़ी ही सुनाई नहीं देगा मुझे। जैसे मैंने कहा था, पहले 2 सेट करता हूँ। भाई तुम्हारा दूसरा वाला गैस कहाँ गया भाई? कौन सा? जेट वाला लाया था ना? अच्छा, वो लाइटर बोल रहे हो? कहाँ बेच के खा दिया क्या? बेच के क्यों खाऊंगा भाई? फिर से वो गैस खत्म हो गया क्या? गैस खत्म नहीं हुआ भाई। ये वाला ये सिलेंडर बाहर था ना, वैसे इसको इस्तेमाल कर, ये बाहर है, क्यों उसको दोबारा निकालूं उसको अंदर से? वैसे भी बीच में चेंजेस होते रहेगा, अच्छा लगेगा ना। क्या एक ही चीज़ बार बार इस्तेमाल करोगे यार? नहीं, ये थोड़ा चेंज हुआ, अच्छा लगेगा कि नहीं? नहीं, वो स्टेट वाला गैस में तुम्हारा पूरा जोड़ी संपर्क है ना, कुछ ना कुछ होता ही है। नहीं भाई, ऐसी कोई बात नहीं है। देखो भाई, चावल अच्छी तरह से धुल गए ना। इसमें कटे हुए आलू डाल के उबाल लेंगे। देखा, 1 तीर 2 निशाना, है कि नहीं? पूरा पास में ही चिल्ला रहे हैं भाई। हाँ भाई, आ गए थे करीब। बढ़िया उबल रहा है, फटाफट हो गया। सूखा लकड़ी है ना, इसलिए आग फटक जल जाएगी। दोनों आगों को मेंटेन करके रखा है। बुझ जाएगा तो प्रॉब्लम हो जाएगा ना, बुझने नहीं देना है इनको। ठंड भी मस्त पड़ रही ना। हाँ, अभी ठंड पड़ने लग गई है। थोड़ा ये प्याज काट दूँ, बाद में कैंप फायर में बैठ के थोड़ा आग का मजा भी लेना है भाई। हाँ, थोड़ा बीच बीच में थोड़ा टेंट के पीछे भी लाइट मार के देखो। हाँ, वो गांव वाले बोल रहे हो। वो तेंदुआ लोग पानी पीने के लिए जंगल से नीचे उतरते हैं 12 बजे। मैं सुना हाँ, है। वो तो है, निकलते होंगे भाई। रात में थोड़ा 12 बजे थोड़ा टॉर्च मार के थोड़ा अंदर में थोड़ा बीच बीच में देखेंगे क्या? तेंदुआ के सामने जाना है क्या? देखने का तो देखेंगे, थोड़ा केयरफुल होकर देखेंगे। यहाँ पानी कहाँ पे है?
कहाँ पीने के लिए आएंगे वो नीचे की साइड क्या? हाँ वो तो झरना गया है। हाँ हाँ। झरने को तो जा सकते हैं, हम तो झरने से काफी दूर है अभी, थोड़ा खतरा हमको कम रहेगा शायद। झरना तो उस तरफ रह गया ना, हम तो इस तरफ चले आए। जाने के लिए वो पास में देखा ना उनके आना जाना रास्ता था। अच्छा वो रास्ता, हाँ। वो बात तो है। अगर इस जंगल में तेंदुआ या गिद्दड़ वगैरह रहेंगे तो पानी वो दिन में देखा था ना, उस टाइम ही इनका आना जाना रास्ता लगता है भाई। ये हो गया भाई, पानी निकाल लेना पड़ेगा अभी। अरे भैया ये तो आलू के छिलके निकल ही नहीं रहे हैं, मतलब चावल पक गया, आलू पूरा नहीं पका भाई। हो गया। मिर्ची के साथ गया प्याज। ये थोड़ा टाइम लेगा कलर आने के लिए। पहला इंग्रेडिएंट लाल मिर्च से ही, तुम्हारा फेवरेट है ना? हाँ भाई। जीरा पाउडर, धनिया पाउडर आया भाई, आया। और क्या चाहिए? क्या बोल रहे हो, अंडे को कैसे फोड़ते हैं? हाँ भाई, वो थोड़ा अंडे फटाने लिए भी थोड़ा प्रॉब्लम है भाई। अरे हल्दी पाउडर तो भूल ही गया था, थोड़ा सा हल्दी। ये देख रहे हो, याद है या भूल गए? आची का बिरयानी मसाला भाई। बढ़िया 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 भाई। भाई हर बार कंपनी वालों ने तो तुमको तो रिश्वत नहीं दिया भाई, क्यों इस कंपनी वालों को एडवर्टाइज करते हो भाई? अच्छा स्पॉन्सर नहीं दिया बोल रहे हो? तुम्हारा एडवर्टाइज कंपनी नहीं करता भाई, थोड़ा इन्फॉर्मेशन के लिए बता देता हूँ दर्शकों को, टेस्ट का पता चलेगा उनको सोच के। मुझे लगा कंपनी वाले के कोई रिश्तेदार है क्या, इसलिए दिखा रहे हो। यार काहे का रिश्तेदार, काहे की स्पॉन्सर यार। कैंप फायर में कुकिंग करते वक्त क्या एरोमेटिक खुशबू यार, मज़ा आ जाता है सच में, खास करके ऐसे मिट्टी वाले मटके में। देखो प्याज का कलर भी आ गया इतने में। अब डाल दूँ अदरक लहसुन पेस्ट? हाँ डाल दो भाई। भैया आज कुछ आइटम का नाम कुछ बताया नहीं तो? देखते जाओ भाई, देखने से ही पता चलेगा, थोड़ा मज़ा आएगा ना, सरप्राइज रहने तो। अब इसके साथ सारे मसाले डाल देता हूँ, क्योंकि इसमें नमक भी है, टमाटर भी गल जाएगा, मसाले भी भून जाएंगे। और साथ में थोड़ा सा पानी भी डालना पड़ेगा, तो भुनेगा कैसे? तुमको ठंडी नहीं लग रहा है कि चेन को पूरा खोल के बैठा है पूरा? मुझे ठंड लग रही है भाई, वो आग के पास बैठ के बना रहा हूँ ना, तो गर्मी भी लगता रही है बीच बीच में, ऊपर से आग के लपटे आ रहे हैं, इसलिए थोड़ा खोल दिया। काफी ठंड है भाई। आग के पास ऐसे मस्त आग के पास बैठ के बनाओ ना खाना वाना, ठंड का पता नहीं चलता। जबरदस्त कैंप फायर हो गया ना, उधर कैंप फायर का आग, वहाँ की गर्मी, यहाँ का आग, डबल आग हो गया।
थोड़ा मोबाइल का लाइट डाल के देखो तो, ये हो गया लगता है, पता नहीं चल रहा है। हाँ हो गया तो। आह, क्या तेल मसाले अलग हो गए भाई, कलर भी पूरा गजब दिख रहा है भाई। जबरदस्त। वाह, आज तो पूरा अच्छा वाला खाना खाने के लिए मिलेगा लगता है मुझे। गजब बनेगा। दिखाएंगे पास में या दूर से ही डाल दूंगा? क्योंकि वो बिरयानी वाला मसाला पड़ा है ना भाई, हाँ। उसका कलर तो थोड़ा दिखना पड़ेगा ना। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, दिखा देते हैं थोड़ा। देखा भैया क्या भुना। अब डाल देंगे आलू। अब इसमें जाएगा अंडा। धनिया पत्ता। टॉर्च निकाल के देखो। दिखा क्या? पता नहीं चल रहा है भाई। यहाँ से तो हाँ, उस तरफ से आया। भैया क्या है? ये कौन सा जानवर है? अजीबोगरीब जानवर चिल्ला रही हैं चारों तरफ से। भाई रात होते ही भाई अजीब अजीब आवाज आ रही है। एकदम ये जगह भी पूरा खतरों से खाली नहीं भाई। ऐसे ही लगता है। जहाँ भी जाओ जंगल में सेफ नहीं है भाई। अच्छा ये देखा कि नहीं, इतने में मैंने जो हमारा राइस बना था ना वो डाल दिया। हो गया क्या ये? राइस तो पहले से बन गया था, इसको थोड़ा दम कर देंगे। सही है क्या? नहीं भाई, इस तरफ से कुछ आवाज आया भाई। देखो तो। तो वहां से एक लकड़ी ले आओ, नहीं तो छोटा वाला। टोटल बुझ गया इधर। हो गया भाई, हो गया। हुआ है तो सॉलिड। बढ़िया हो गया भाई। क्या शानदार खुशबू है। वाह भाई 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 भाई, क्या जबरदस्त खुशबू भाई। मुंह में पूरा पानी आ रहा है भाई। और रहा नहीं जा रहा है भाई। बहुत भूख बढ़ गई ये खुशबू आने के बाद तो।
बिरयानी मसाला का फ्लेवर बढ़िया है भाई, एक नंबर। मस्त स्वाद निकला। तीखा नमक वगैरह एकदम परफेक्ट देखा। तो मैं तो फिर कुकिंग में माहिर हो गया लगता है। नमक वगैरह एकदम परफेक्ट रहता है। मेरा अंदाजा सब सही रहता है। गलती नहीं करता मैं आजकल। सही में हुआ भाई। आलू तो एक फिसल के चला गया भाई हाथ से। कैसे निकाल रहे थे भाई? तीखा भी सही है ना, ज़्यादा तीखा नहीं है। देखो इतने मिर्चियाँ डालने के बाद भी। नहीं, मज़ा आ गया यार। तो सही में एक नंबर दमदार। और शब्द ही नहीं है भाई। पता नहीं कौन सा जानवर। नीचे पानी है ना, इसलिए पानी पीने है कि गए होंगे, पता नहीं लगता भाई इस एरिया में। मतलब सोचो, हम अगर झरने के पास या पानी के पास रहते तो और भी हमारे लिए डेंजर हो जाता है। वो पानी पीने आते, हमारा आमने सामने हो जाता पूरा। भाई आज उस दिन की तरह डर तो नहीं है ना? थोड़ा थोड़ा बीच बीच में थोड़ा आवाज़ आए भाई। हाँ पता नहीं, वो एक नया जानवर जैसा कुछ तो आवाज़ आया भाई। वो आवाज़, उस टाइप की आवाज़ तो मुझे भी नहीं पता, आइडिया नहीं है। पता नहीं क्या था वो। शुक्र है भाई। देखो कुछ चलने जैसा लगा तो अभी बाहर। हाँ, तो ऐसे होता है भाई। पता नहीं लग रहा था वो, पता नहीं कौन सा जानवर था आवाज़ कर रहा था, उसका ही थोड़ा डर था। लेकिन काफ़ी देर आग भी सेक लिया हमने, बहुत गर्म हो गए भाई। इसलिए मैं थोड़ा जैकेट खोल दिया हूँ भाई। इसलिए अभी दो स्लीपिंग बैग, मोटे मोटे वाले, वो पतले वाले नहीं, ये थोड़ा मोटे वाले स्लीपिंग बैग देखो। मोटे वाले भाई। हाँ, इसको विंटर के लिए ही रखा था संभाल के, ऐसे टाइम में ज़रूरत है बोल के। रात को ज़रूरत पड़ेगी, रात को खोलेंगे, थोड़ी देर पहले लेटेंगे, थोड़ा अपने आप को ठंडा भी करना पड़ेगा। अंदर भी काफ़ी वार्म लग रहा है अभी। हाँ, आग सेकने के बाद थोड़ा ठंडा होने के बाद ही देखते हैं। बात करने के लिए पैसे नहीं है भाई। लाइट तो बुझा दो, तुम्हारे घर के पास बोल रहा हूँ, पैर के पास है भाई। भाई टाइम के लिए 1 बज गया भाई। है क्या बात करते हो, सच में? सच में। बाप रे, काम करते करते कुछ भी पता नहीं चल रहा है। ये पता नहीं चलता टाइम का। हाँ भाई थोड़ा शुक्र है भाई, उस दिन की तरह डर नहीं लग रहा है क्योंकि मैं हूँ पास में। ठीक है, कुछ आए तो उठाना भाई मुझे। हाँ भाई, थोड़ा आँख खोल के सोना भाई। आँख खोल के तो मैं नहीं सोता, मैं आँख बंद करके सोता हूँ, लेकिन कान में ईयरफोन नहीं है।